So now let's take more examples for the DFA. And in this DFA, you can see that a language is given wherein the string contains only A and B, and it starts with the AB. So the language set will contain the strings. The smallest one will be AB. And since the string is starting with A, I can take a A after this or a B after this. So ABB will also be the valid string. So ABAA or ABAB or AB double B, all these will be the valid strings of this language. So now you can see that the string is AB, which is the smallest one. And now this language is the infinite language. So agar hame iske liye automata banana hai, toh we can start with the Q0 state. And let's form the DFA for the smallest automata possible. So moving to Q1 with A symbol, then moving to Q2 with the B symbol, and this Q2 should be the final state. Why we are saying that the Q2 will be the final state? Because we have already received A and then we have received B. Now we will have to make the transition with the other symbols also. For example, agar hame starting mein B mil jata hai. So agar hame starting mein B milta hai, to nishchit roop se hame ek aise state mein move karna hoga जो कि डेड स्टेट होगा, क्योंकि हमारा जो स्ट्रिंग है वो ए बी से स्टार्ट होना है. इसका मतलब ए से तो स्टार्ट होगा ही, बी से स्टार्ट ये नहीं हो सकता. सो दिस इज द ट्रांजिशन टू Q3. एंड इफ आई एम इन द डेड स्टेट, डजंट मैटर इफ ए कम्स और द बी कम्स, आई विल स्टे हियर इन दिस स्टेट ओनली. नाउ आफ्टर गेटिंग ए, इफ आई गेट अनदर ए, सो दैट इज ऑल्सो नॉट एक्सेप्टेबल, बिकॉज हमारी जो स्ट्रिंग है वो ए बी से ही स्टार्ट होनी चाहिए. सो ए के बाद ए नहीं आ सकता. सो वी विल मूव टू द डेड स्टेट. इफ आई गेट अनदर ए एट द स्टेट Q1. नाउ एट द स्टेट Q2, इफ आई गेट एन ए, देन आई कैन स्टे इन दैट स्टेट ओनली. दिस इज अ मिस्टेक. सो इफ आई गेट एन ए आफ्टर गेटिंग अ ए बी, डजंट मैटर. If I get an A or I get a B, I should stay in the same state. So I have already got an A, I have already got a B. So it doesn't matter whatever we get after getting A, B, I will stay in the final state only. So कुछ string देखते हैं जिसको इसे accept कराने की कोशिश करते हैं. So let's say मेरे पास A, B, B है. तो मैं Q0 से start करता हूँ. Small A पे Q1 move करूँगा. Small B पे Q2 move करूँगा. Another B आएगा तो मैं Q2 में ही रहूंगा. एंड दिस इज द फाइनल स्टेट. एक ऐसी स्ट्रिंग जो इसका पार्ट नहीं होगा, लेट्स से डबल ए हम पिक कर लेते हैं. सो अगर मुझे ए मिलता है तो Q0 से मैं Q1 स्टेट में ट्रांजिट करूंगा, और अगर मुझे अगेन ए मिलता है सो मैं डेड स्टेट Q3 में मूव करूंगा, और ये स्ट्रिंग एक्सेप्ट नहीं होगी. सो वी हैव मेड द DFA फॉर द स्ट्रिंग दैट स्टार्ट्स विद AB. नौ इसी तरह का सिमिलर एक ऑटोमेटा हम बना सकते हैं जिसमें जो लैंग्वेज है दैट एंड्स विद ए बी. सो लेट्स से आई एम मेकिंग अ DFA फॉर अ लैंग्वेज दैट एंड्स विद ए बी. एंड ऑब्वियसली द अल्फाबेट सेट इज ए बी. नाउ और यू कैन से दैट द सिग्मा इज ए बी. I have not written W inside, so you can consider this as the sigma. So the alphabet set is AB. Now this ends with AB, so let's design some of the strings. So the smallest string will be AB, and AAB will also be acceptable. BAB will also be acceptable. ABAB will also be acceptable, and so on and so forth. This will also be the infinite string, infinite language. So now if I have to design the automata, let's take the Q0 state and design the automata for the smallest string which can be accepted in this language. So let's say I have taken A, and after this I move to Q1 state, and then if I get a B, let's move to the Q2 state, and this state Q2 will be the final state. Now what if I get a B initially? So it does not matter. If I get a B initially, that does not matter because my string should end up with AB. So ek B ke baad agar अगर एक बी आ गया और उसके बाद ए बी आ गया तो भी मेरी स्ट्रिंग एक्सेप्टेबल है. स्टार्टिंग में एक ए आ गया और इसके बाद फिर से ए आता रहा, कई ए आए, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि हमारी स्ट्रिंग तब भी ए बी पे ही एंड होगी.
फॉर एग्जाम्पल, चार ए के बाद एक बी आता है तो भी एंड तो ए बी पे ही हो रहा है, तो इसलिए ये एक्सेप्टेबल है। नाउ अगर मेरे स्ट्रिंग में ए बी के बाद एक ए आ गया तो हो सकता है कि संभावना अभी हो कि बाद में बी आ जाए, तो इसलिए मैं Q2 से Q1 स्टेट में भेज रहा हूँ अगर मेरे स्ट्रिंग में ए आता है ए बी के बाद, हो सकता है इसके बाद बी आ जाए। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरी स्ट्रिंग ए बी है तो बी एक्सेप्ट हो जाएगी क्योंकि ये एंड हो रही है ए बी पे। सो ट्रांजिशन कैसे हुआ, Q0 से ए लेने पे Q1, Q1 पे बी लेने पे Q2, Q2 पे ए लेने पे Q1, एंड देन अगेन बी लेने पे Q2 जो कि फाइनल स्टेट है। सो ये स्ट्रिंग हमारी एक्सेप्ट हो गई। सो हमने Q2 पे ट्रांजिशन कौन सा दिखाया, ए ट्रांजिशन दिखाया है, और Q0 से हमने ए बी दोनों ट्रांजिशन दिखा दिया, Q1 पे हमने दोनों ट्रांजिशन दिखा दिया। हो सकता है कि Q2 स्टेट पे एक बी आ जाए, सो ए बी मिलने के बाद एक बी आ गया, सो हम मूव कर देते हैं Q0 स्टेट पे। इसका मीनिंग क्या है, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक ऐसी स्ट्रिंग आती है ए डबल बी ए बी, तो ये एक्सेप्ट होनी चाहिए। तो अभी हम अपना ऑटोमेटा स्टार्ट रखेंगे और इसको स्टार्ट स्टेट Q0 पे भेज देंगे बी ट्रांजिशन पे, इस थर्ड वाले बी से, जिससे कि अगर अगेन मुझे ए बी मिले तो ये मेरी स्ट्रिंग एक्सेप्ट हो जाए। सो यहाँ पे हमने एक ऑटोमेटा डिजाइन कर लिया दैट एंड्स विथ ए बी, सो द लैंग्वेज जिसमें कि वो सारी स्ट्रिंग्स हैं जो ए बी पे एंड होती है, हमने उसके लिए एक ऑटोमेटा बना लिया। मान लीजिए कि अगर मुझे एक और ऑटोमेटा बनाना है एंड दैट ऑटोमेटा इज लेट्स से लैंग्वेज इज इक्वल टू डब्लू, वेयर डब्लू इज एलिमेंट ऑफ ए बी स्टार एंड डब्लू कंटेन्स ए बी, इट शुड कंटेन ए बी, आइदर इट कैन कंटेन दी ए बी इन द बिगिनिंग और इट कैन कंटेन दी ए बी इन बिटवीन लेट्स से ए ए बी ए, और इट एंड्स विथ ए बी। सो हर तरह की ऐसी स्ट्रिंग जिसमें कि ए बी आएगा वो एक्सेप्टेबल होगा, ये भी एक इनफाइनाइट लैंग्वेज होगी, और कंटेनिंग ए बी का हमारा ऑटोमेटा कैसे बनेगा। मान लीजिए कि मेरे स्ट्रिंग में मैं सबसे पहले सबसे छोटे इनपुट स्ट्रिंग के लिए एक ऑटोमेटा बना रहा हूँ, सो लेट्स से दिस इज द ए बी एंड दिस शुड गेट एक्सेप्टेड। स्टार्टिंग में अगर मेरे पास स्टार्टिंग में मेरे पास अगर बी आ जाता है कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं केवल ए के साथ आगे मूव कर जाऊंगा, और एक ए के बाद और भी एज आए तो भी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैं आगे ही मूव करूंगा। एंड में अगर ऑलरेडी ए बी मेरे पास आ चुका है और बी आ जाए तो इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता, और मान लीजिए कि ए बी आने के बाद एक ए आ जाए तो भी और कोई फर्क नहीं पड़ता। सो इसका मतलब है कि ये मैंने ऑटोमेटा बना लिया। आई होप कि मैंने सारे ट्रांजिशन इसमें दिखा लिया है, और मेरी स्ट्रिंग में अगर ए बी आता है चाहे स्टार्टिंग में चाहे एंड में, ये मेरी ऑटोमेटा एक्सेप्ट हो जाएगा। नाउ ये Q0 स्टेट इसको बना देते हैं, इसको Q1 स्टेट बनाते हैं, इसको Q2 स्टेट, और Q2 स्टेट मेरा फाइनल स्टेट होगा। सो इसमें एक स्ट्रिंग फॉर एग्जाम्पल हमने डबल ए बी को देखते हैं कि क्या ये एक्सेप्ट करेगा क्या। सो अगर हम स्टार्ट करें Q0 से तो ए से ये Q1 मूव करेगा, अगेन ए से ये Q1 में ही रहेगा, और बी लेने पे ये Q2 जाएगा जो कि फाइनल स्टेट है। ऐसी स्ट्रिंग जो कि ए बी नहीं रखता, लेट से मेरे पास बी ट्रिपल ए नाम की स्ट्रिंग है, सो आई विल स्टार्ट द ट्रांजिशन फ्रॉम Q0, ऑन टेकिंग अ बी आई विल मूव टू Q0 स्टेट, एंड देन विद टेकिंग ए आई विल मूव टू Q1, ऑन अगेन टेकिंग ए आई विल स्टे इन Q1, अगेन टेकिंग ए आई विल स्टे इन Q1 विच इज नॉट द फाइनल स्टेट, इसलिए ये स्ट्रिंग हमारी रिजेक्ट हो जाएगी। सो Q0 Q1 नॉन फाइनल स्टेट है और Q2 जो हमारा है वो फाइनल स्टेट है। सो वी हैव डिजाइंड एन ऑटोमेटा फॉर द स्ट्रिंग दैट कंटेन्स ए बी, सो वी हैव डिजाइंड द ऑटोमेटा फॉर ऑल थ्री, इफ माई स्ट्रिंग स्टार्ट विद ए बी और माई स्ट्रिंग एंड्स विद ए बी और माई स्ट्रिंग कंटेन्स ए बी। सो वी विल टेक मोर एग्जाम्पल्स इन द सबसिक्वेंट लेक्चर्स। थैंक्स फॉर वॉचिंग।